अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सब फ्रेंड्स? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो ये आज मैंने स्टूडियो के नीचे जो पोर्शन गेज रखा हुआ है, मैंने सोचा इसके बारे में मैं आपको वीडियो बना के चेक करा दूँ कि कैसा गेज है और क्या मैं इनको फीड वगैरह दे रहा हूँ, तो प्रोग्रेस क्या है। तो ये सबसे पहले मैंने इसको कवर किया हुआ है शीट से। एक शीट है ये वाली, ये शीट इससे कवर किया हुआ है मैंने इसको चारों तरफ से। इसके आगे भी फ्रंट पे भी ये मैं ऊपर शीट पड़ी हुई है, ये नीचे कर देता हूँ। शाम के टाइम मगरिब के टाइम इसको नीचे कर देता हूँ। तो बाकी इसमें टोटल 8 पोर्शन है। तो सब में मैंने तकरीबन मिक्स ही रखे हुए हैं, बजरी रखे हैं और लव बर्ड और रेड आइज़ भी रखे हुए हैं। तो इसको मैंने ये कैल्शियम बनाया था, ये मैंने खुद ही इनको दिया कैल्शियम, देख सकते हैं आप। तो सब की तकरीबन फ़ीमेल्स अंडों पे बैठी हुई है। ये लव बर्ड की फ़ीमेल भी अंडों पे बैठी हुई है, ये भी मैं अभी आपको चेक कराता हूँ। और ये ब्लैक आइज़ है, इसकी फ़ीमेल्स भी अंडों पे बैठी हुई है, लेकिन आज दूसरा दिन है, मुझे कुछ आवाज़ आ रही है, लगता है इन्होंने बच्चे दे दिए हैं, वो भी मैं आपको चेक कराता हूँ। सबसे पहले मैं इसके बारे में बताता हूँ कि इसकी क्या प्रोग्रेस है। ये रेड आइज़ का पेयर था। 2 मिनट। तो ये माशाल्लाह इसने आई थिंक चार अंडे दिए हुए हैं, लेकिन ये अभी तक अंडों पे बैठी हुई है फ़ीमेल। तो इसके साथ जो दूसरी है वो मैंने इसमें पहले एक और पेयर रखा था, वो मैंने अभी खाली ही है, पेयर निकाल लिया है। एक ये है अलग से पोर्शन, इसकी चेक कराता हूँ। ये भी अंडों पे बैठी हुई है, बट ये हिलेगी नहीं इधर से। मेल फीमेल दोनों अंदर ही हैं। तो एक ये लव बर्ड का पेयर है, मैं इसका चेक कराता हूँ। इसका चेक कराता हूँ, असल में बड़ा मुश्किल है इसको चेक कराना थोड़ा भी। ये इसने भी 1-2 अंडे दिए हुए हैं। तो इसके साथ ये एक और है ब्लैक आइज़ का, ये पेयर माशाल्लाह से ये मेरा काफ़ी अच्छा पेयर है। इसका चेक कराता हूँ। इसने माशाल्लाह से 2 बच्चे दिए हुए हैं और 4 अंडे हैं, जिनमें से 1-2 अंडे ठीक लग रहे हैं, या शायद चारों ठीक हैं। इसने अभी बच्चे निकाले हैं। एक ये पेयर है मेरे पास, ये पेयर है, इसको भी चेक कराता हूँ। ये भी अभी अंडों पे ही बैठा हुआ है, मटकी भी अंदर से बहुत गंदी हुई है। मिल जाओ, ये इधर से हिल ही नहीं रहा। एक ये पेयर है मेरा, फैलो का पेयर है, लेकिन ये अभी तक क्रॉस कर रहा है, अंडे इसने नहीं दिए हुए। बाकी एक ये पेयर है, इसके बच्चे अभी बाहर आए थे, ये एक बच्चा बैठा हुआ है, मैं करीब से थोड़ा दिखाता हूँ। ओके, ये और फीमेल दोबारा मटकी में जाना स्टार्ट हो गई है। बच्चा जो ही थोड़ा खुद सेल्फ हो जाता है, मैं इसको निकाल देता हूँ, इसको दूसरे पोर्शन में छोड़ देता हूँ। तो ये थी मेरी पोर्शन गेज की प्रोग्रेस। जो सबसे लास्ट वाला पोर्शन है उसमें अभी तक कुछ भी नहीं है, ये वाला ये हाल ही है। तो इसमें भी इंशाल्लाह जल्दी कोई बर्ड्स ले आऊँगा, वो रखूँगा। तो अच्छी है प्रोग्रेस वगैरह, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह, उम्मीद है पहले से भी, मतलब उम्मीद है और अच्छी आएगी इसमें अंडे बच्चे। ये मैं इनको फ़िलहाल यही दाना दे रहा हूँ, कंगनी है और बाजरा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको कॉलोनी की प्रोग्रेस और पोर्शन गेज की प्रोग्रेस अच्छी लगी होगी। तो उम्मीद है फिर इंशाल्लाह आपसे दोबारा मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।